गुड मॉर्निंग टू ऑल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, लेकिन मैं ठीक नहीं हूँ क्योंकि फीवर कोल्ड कफ हो चुका है। कल दोपहर से हुआ था बट आज सुबह उठा तो बढ़ चुका है। तो कल और आज वर्कआउट पे नहीं गया था। एक तो लोअर बैक पेन है, डॉक्टर ने मना किया हुआ है, प्रॉपर रेस्ट करना है, और सेकंड फीवर हो चुका है। जब तक लोअर बैक पेन का ट्रीटमेंट चलेगा मैं तब तक वर्कआउट नहीं करेगा। तो प्रॉपर रेस्ट करेंगे। प्रॉपर रेस्ट करने के बाद फिर अपना वर्कआउट स्टार्ट करेंगे। तब तक ये फीवर कफ कोल्ड भी ठीक हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।